सब्सक्राइब करें ज्योतिष एसपीएस चैनल को और बेल को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो आज फिर हम आपके सामने लाए हैं एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे नाक की शेप के बारे में और इस शेप के पीछे छुपे राज के बारे में। क्योंकि हम सबकी नाक एक समान नहीं होती, किसी की चपटी, किसी की लंबी, किसी की टेढ़ी मेढ़ी। तो भाई इसके पीछे क्या राज है, क्या इसके होने से हमारी लाइफ में कुछ चेंजेस आते हैं, ये भी हम जानेंगे इस वीडियो में। और आज यहाँ पर हम बात करेंगे 5 तरीके की नाक के बारे में। आप ध्यान रखिएगा, क्या पता आपकी भी नाक थोड़ी बहुत मेल खाती हो। आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, चलिए इसे शुरू करते हैं और जान लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं पहले लंबी नाक वालों से। ऐसे लोगों को भाई मुश्किलों का सामना करना और उससे अच्छी तरीके से हैंडल करना भली भांति आता है। इनको लीड करना भी अच्छी तरीके से आता है। ये बड़े अच्छे लीडर बनते हैं। अपने नीचे काम कर रहे लोगों को, चाहे टीम को, ये अच्छी तरीके से लीड करते हैं और उन्हें राह दिखाते हैं। और इसके बाद बारी आती है थोड़ी ही टेढ़ी नाक वालों की, जिनकी बीच में से थोड़ी नाक उठी हुई होती है। तो भाई इनका ना मतलब सकारात्मक स्वभाव होता है और ये ना मतलब बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होते हैं, मतलब नाजुक स्वभाव के होते हैं। क्या आपको भी ऐसा ही लगता है? बताइएगा ज़रूर कमेंट में। इसके बाद बारी आती है चपटी नाक वालों की। भाई गुस्सा मत मानना, पर इन लोगों को गुस्सा थोड़ी सी बात पर ही आ जाता है, जल्दी आ जाता है। पर अगर किसी की मदद करनी हो भाई, ये सबसे पहले यही खड़े मिलेंगे आपको। यही लोग होते हैं जो सबसे पहले सहायता करेंगे और आपको मुश्किल से निकाल देंगे। और इसके बाद बारी आती है मोटी नाक वालों की। तो भाई ऐसे लोगों के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि इनको गुस्सा बहुत ही कम, सब्र इनसे नहीं होता। ये बात अलग है कि इनको गुस्सा कम आता है, पर सब्र नाम की चीज़ तो इनके बीच में है ही नहीं भाई। इनको कोई चीज़ चाहिए तो बस जल्दी जल्दी इनके हाथ में होनी चाहिए। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, चौड़ी नाक वालों की, जिनकी नाक नीचे से चौड़ी होती है। तो भाई ऐसे लोग ना मतलब अपने दुख को बयान नहीं करते, अपने अंदर छुपा के रखते हैं। बट किसी का दुख सुख बांटना हो तो भाई ये सबसे पहले होते हैं। बुद्धिमान होते हैं भाई, शार्प होते हैं माइंड के। तो ये थी कुछ बातें, राज इन नाक वालों के पीछे का। तो दोस्तों, क्या ये सभी बातें आपकी भी लाइफ में मैच कर रही हैं? कमेंट में बताइएगा। विचारों को, सवालों को, सभी बातें कमेंट में बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर। सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेगा नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।